तेज फूलों का बगीचा होता है। तभी उसे आवाज आती है, बचाओ, बचाओ, मेरी मदद करो। लगता है कोई मुझसे मदद मांग रहा है। तभी अनीता की नजर कांटों में फंसी एक सुनहरी तितली पर जाती है। अरे, इस बेचारी तितली के पंख तो कांटों में फंस गए हैं, मुझे उसे बचाना होगा। अनीता तितली के पंखों को सावधानी से कांटों से निकाल देती है। मुझे बचाने के लिए तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया। मैं चाहती सुनहरी तितली हूँ जो यहाँ फूलों का रस पीने आई थी, मगर कांटों में फंस गई। मगर तुम क्यों परेशान हो? अनीता रोते हुए जादुई तितली को सारी बात बताती है। आज मेरी 5 ननद की शादी है, मैं कैसे करूंगी उनकी शादी? अनीता, ये लो, ये 5 लहंगे ले जाकर अपनी ननद को पहना देना। जादुई तितली, तुमने मुझे शादी का जोड़ा तो दे दिया, मगर मैं दहेज कहाँ से लाऊंगी? जैसे ही ये लहंगे तुम्हारी ननद पहनेंगी तो तुम्हें जादू देखने को मिलेगा। अनीता बिना देर किए 5 लहंगे लेकर घर आती है। भाभी, आप कहाँ रह गई थी? हाँ भाभी, आप कहाँ थी? ये वक्त इन सब बातों का नहीं है, तुम 5 जल्दी से ये लहंगा पहन लो। 5 लहंगा पहनकर अनीता के सामने आती है। तभी पूनम कहती है, भाभी, बिना गहनों के ये लहंगा अधूरा लग रहा है, काश कि हमारे पास गहने भी होते। इतना कहते ही पूनम के जादुई लहंगे से सोने के सुंदर सुंदर गहने निकलने लगते हैं और 5 के साधारण लहंगे सोने के लहंगे बन जाते हैं। ये नजारा देखकर गरीब दर्जी अनीता और उसकी ननद की आंखें फटी की फटी रह जाती हैं।